मागील काही दिवसात बेळगाव जिल्ह्यातील कित्तूर येथे बालविक्री प्रकरणातील बोगस डॉक्टरांचा पर्दापाश करण्यात आला होता कित्तूर येथील बोगस डॉक्टर अब्दुल गाफूर लाडखान प्रकरणानंतर आरोग्य विभागाने कारवाईची मोहीम हाती घेतली असून या कारवाईअंतर्गत मंगळवारी बेळगावमधील भडकलगल्ली येथील शिवा क्लिनिकवर छापा घालून तेथील बोगस डॉक्टरवर कारवाई करण्यात आली यावेळी तेथे ते असलेल्या औषधे व कागदपत्रांचीही तपासणी करण्यात आली तसेच रुग्णालयात कोणत्या रोगावर उपचारासाठी रुग्ण आहेत त्यांचीही पाहणी करण्यात आली जिल्हा आरोग्य अधिकारी महेश कोणी आणि बेळगावचे तहसीलदार यांच्या नेतृत्वाखाली नागरिकांच्या तक्रारीनुसार ही कारवाई केल्याचे जिल्हा आरोग्य अधिकाऱ्यांनी सांगितले जिल्ह्यातील बोगस डॉक्टरांवर करडी नजर ठेवून आरोग्य विभागाने या रुग्णालयावर छापा घातला असून रुग्णालयातील कर्मचाऱ्यांकडून माहिती घेण्यात आली आहे यावेळी शिवा क्लिनिकला नोटीस दिल्याचे आरोग्य विभागाच्या कर्मचाऱ्यांनी सांगितले सदर क्लिनिक संदर्भात तीन वर्षांपासून तक्रारी येत होत्या त्यावेळी ही कारवाई करण्यात आली होती मात्र आता दुसऱ्यांदा जिल्हाधिकाऱ्यांकडे तक्रार आल्यानंतर सखोल चौकशी करून क्लिनिकवर छापा टाकण्यात ता आल्याचे जिल्हा आरोग्य अधिकारी महेश कोणी यांनी सांगितले यावेळी बोलताना जिल्हा आरोग्य अधिकारी महेश कोणी म्हणाले एक शिवा हॉस्पिटल के ऊपर हम लोग करने लिए आए हमको बहुत दिनों से हॉस्पिटल के बारे में कुछ कंप्लेंट्स आ रहे थे बाहर दिखाने के लिए ये शिवा गाइनिकोलॉजी हॉस्पिटल है बोल के बाहर बोर्ड में दिखा कि ये लोग अंदर कुछ डिफरेंट सिस्टम ऑफ मेडिसिन प्रैक्टिस कर रहे थे कुछ पाउडर दे रहे थे कुछ क्रीम्स दे रहे थे कुछ टैबलेट्स दे रहे थे इम्यूनिटी के लिए बच्चा होने के लिए और फेशियल क्रीम भी दे रहे थे जो दवा के बारे में जो कंटेंट है वो कुछ कुछ भी बिना पेशेंट को मालूम नहीं है तो अब ये पेशेंट से वो लोग बहुत पैसे भी ले रहे थे लोग कंप्लेंट से हमको बहुत दिन से आ रहे थे तो इसलिए हम लोग आज डीसी दि सर से उनको भी कंप्लेंट आए थे तो ये पूरा जो जो सिस्टम चल रहा था ना ये उसको यह, यह क्या बंद करने के लिए हम लोग ये तीन तीन पोजीशन में मतलब तीन पोजिशन में हम लोग रेड किए ये एक हॉस्पिटल जहाँ एक प्रोडक्शन आ रहा था वो वो एक सेंटर और एक हॉस्पिटल हम से हम लोग एट ए टाइम पुलिस के प्रोडक्शन के पूरा जो हमारा कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है ना जैसे मैं और टी तहसीलदार तो और पुलिस पुलिस डिपार्टमेंट और हमारा आयुष डॉक्टर और ड्रग इंस्पेक्टर सब लोग आके पूरा ये छानबीन करके उसके बाद मालूम पड़ा कि जो सिस्टम है वो अलग प्रैक्टिस कर रहे हो बाहर दिखाने का बोर्ड अलग है इसलिए हम लोग की पी में एक्ट एक के तब बारे में लोग लोग हॉस्पिटल हम आज तो सील कर रहे हैं उसको वो जो प्रैक्टिस कर रहे हो अंदर जो प्रैक्टिस कर रहे हो जो बाहर जो बोर्ड जो कहना है वो डॉक्टर उसका डिग्री है उसको उसके बारे में हम लोग चेक करते हैं उसको तो अभी रेड करने के बाद आपके पास उसको क्या क्या मेडिसिन मिला है कैसा कैसा वो, वो मेडिसिन पूरा आयुर्वेदिक मेडिसिन से और वो, वो लोग आयुष डॉक्टर्स और जो ड्रग इंस्पेक्टर से वो तो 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 तपास कर रहे हैं और एग्जामिन कर रहे हैं उसके बारे में वो लोग रिपोर्ट देते हैं जो हमारे के पी में जो जो फॉल्ट निकले इसकी वजह से हम लोग जो हॉस्पिटल के बारे में जो जो मतलब जो डॉक्टर अलग है प्रैक्टिस अलग है उसके बारे में हम लोग पूरा हमारा हमारा के पी में एक्ट से तहत इसको हम लोग सील कर रहे हैं

इसके बारे में हम हम बाद लोग करने के लिए बेच गए रिपोर्ट रिपोर्ट देख के हुँ करते हुए फिलहाल हम लोग इसको जो एक्ट वायलेशन के हिसाब से हम लोग बंद कर रहे हैं हम रोज जा, अभी हमको तो कम्प्लेन्ट रोज बहुत आ रहे हैं तो उसका एक चानबीन -कर करके पहले हम लोग कर, कंफर्म करके बाद में हम लोग ये कर रहे हैं एक्शन ले रहे लेकिन ये काम पूरा क्या है हमारा पूरा जिला बहुत बड़ा है हमारे तालुका अधिकारी जो रहते हैं टीच, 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 वो लोग थोड़ा एक्टिव होके ऐसे पूरा उनका तालुक में अगर वो लोग एक्टिव हुआ तो ऐसे हॉस्पिटल से हम लोग ज्यादा से ज्यादा ले कर ले ले सकते हैं हम लोग ये पूरा सक्षम अधिकारी टी हेल्थ होता है हो। जो हॉस्पिटल सील सील कर करने का एक्शन करने का पूरा पूरा क्या बोलते हैं अथॉरिटी ऑफिसर तालुका हेल्थ ऑफिसर जो हमारा दस तालुका हेल्थ अफसर है ना अगर वो लोग एक्टिव हो के पूरा इसे एक्टिव कैंपेन लिए तो हम लोग पूरा जितना से मतलब जो फेक सिस्टम चल रहा है ना उसको हम बंद करा सकते हो कार्रवाई दरमियान क्लिनिक च बाहर बाजू नागरिकांति एक गर्दी के लिए होती